आज हम आपको खाने से पहले की दुआ सिखाएंगे। आओ दुआ सीखें, आज हम सीखेंगे बच्चों खाने की दुआ। खाने से पहले ना तुम इसको भूलना। आज हम सीखेंगे बच्चों खाने की दुआ। खाने से पहले ना तुम इसको भूलना। वो दुआ क्या है? वो दुआ ये है, बिस्मिल्लाहि वाला बरकतिल्लाह, बिस्मिल्लाहि वाला बरकतिल्लाह।